मेरे भाई एक जोड़े का शौक करें आप, कल पर है कल्दू में मद्रासियों का भाई, फुलसरे कल पर है कल्दू में, छीड़दार फुलसरा है, जोड़ का जोड़ भाई, और गहरी आंखों में सबसे मेन बता के बहुत गहरी है भाई, जोड़ की जोड़े में नर भी देख लीजिए आप, बिल्कुल पतला सुता हुआ, देखो ये देखो खड़ी बैठक का बिल्कुल माशाल्लाह से। और मादिन भी देख लीजिए भाई, बैठक खड़ान चेहरा हर चीज़ से बढ़िया है। मादिन का भी फेस देखो कितना लंबा है, जोड़ का जोड़ है भाई माशाल्लाह से। ये देख लीजिए फुलसरा कलपरा कल्दू मद्रासी भाई, जोड़े की अंडे बच्चों की पूरी गारंटी है। अंडे बच्चे ना करे जोड़ तो वापसी है, जितने का देंगे उतने का भाई। ये देख लो नर भी देख लो, बिल्कुल पतला सुता हुआ कबूतर है, एक नंबर की क्वालिटी का। और मादिन भी देख लो।